You are bad. I am your dad. ¿Te gusta? असली औकात पे आ गया, अब दुश्मनी करने का मजा आएगा। कभी भी किसी का भूलिया देख के उसकी औकात का अंदाजा नहीं लगाने का, क्योंकि ऐसा आदमी बहुत खतरनाक होता है। भूलिया ही बदल डालता है। कोई आड़ा फटेगा तो काट डालूंगा।